अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन खैर आफियत से होंगे। जी नाज़रीन ग्रामी, मरियम नवाज और उनके हस्बैंड कैप्टन सफदर की जहाज में बर्थडे पार्टी वाली वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की वायरल होने वाली वीडियो हम आपको अपनी वीडियो में दिखाएंगे। मजीद आगे बढ़ने से पहले तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस बर वक्त आप तक आसानी से पहुंच सकें। आई होप कि आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट दिलचस्प मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।